Alright, soon. So in this video, we are going to talk about a very, very important thing, that is which chapters you should study in what order to maximize score in the last few months of your JEE preparation. Very, very relevant thing. Har bachcha email pe mujhse yahi pooch raha hai, kam se kam 100 emails daily I receive just for this particular thing. So I am going to take this problem forward, and I am also going to teach you concept of smart study, which says you can get better results with even less input. Kam mehnat karke bhi jyada achha result laya ja sakta hai. Ye koi magical thing nahi hai, ye ek reality hai, but you need to prepare for it also. How you are going to do it? Let's see that. Before we go forward, there are some instructions here. I am going to tell you some preference orders. Kuch मैं प्रायोरिटी बताऊंगा कि ये पहले करना चाहिए, ये बाद में करना चाहिए. वो मैंने कैसे पता लगाई है उसका थोड़ा सा मैं तुम्हें आइडिया दे देता हूं. आई हैव डन दिस यूज. सो सिंपल थिंग इज, आई हैव एनालाइज द लास्ट 10 टू 15 इयर्स क्वेश्चन पेपर्स ऑफ आईआईटी जेई मेंस एंड एआई ट्रिपल ई. सो मेंस स्टार्टेड ऑन 2013 ओनली, उससे पहले द पेपर वॉज एआई ट्रिपल ई. सो आई हैव कंबाइंड बोथ ऑफ देम. सिर्फ 5 साल का पेपर की एनालिसिस नहीं, पूरे 10 से 15 साल की एनालिसिस करी गई है. प्लस I have used my past experience of more than 10 years in teaching into this analysis. क्या challenges student face करते हैं, तो एक जरूरी नहीं है सिर्फ analysis आपकी paper के basis पे करी जाए, but we know that okay, this are the chapters where students generally face the problem. मैंने हजारों students को ये problem face करते हुए देखा है, तो उसको भी consider करा गया है. Mind you, the order suggested by me is not to be taken as a 100% guideline or a shortcut to the paper. ये कोई shortcut नहीं है, ना ही 100% पत्थर की लकीर पे लिखना है. Some things might change in the order as per the individual preparation. आपकी जिस level का preparation उसके हिसाब से हो सकता है कुछ चीज़ें change हों. ठीक है. Setting priority does not, very very important, setting priority does not mean that you should not cover the full syllabus. So मैं कभी नहीं कहूँगा कि आप आधा अधूरा prepare करके जाएं. Target should be to prepare full, but if you are not able to prepare full in the given time, then what priority you should follow, this is what this video will teach you. Plus it will also teach you what pattern you should revise in. But for maximizing the result, try to complete the full syllabus using the priority order that is mentioned to you in the coming steps. So let's come to the priority. Obviously, the graph that you are seeing is on x-axis, it is the input. As the x increases, the input increases. Y-axis shows the output, that is marks or the result that you are trying to achieve. So jaise jaise aap y-axis ke upar badhoge, result badhega. Obviously, har bachcha kya chahta hai? Low input, high output. So that is our first category, high output by just having low input, that is represented by the green line, the first category. The second category is, hume abhi bhi high output chahiye, but ab ki baar mehnat bahut karni padegi, abhi bhi input bahut marna padega, ab input badh gaya. Third category that we have to study is low output, low input. Output bhi kam aayega, to input bhi kam lag raha hai. Aur third is low output, high input, jabki high input lagana pad raha hai, par phir bhi लो आउटपुट आएगा. सो हमने कैटेगराइजेशन जो चैप्टर्स की करी है वो इन चार पैरामीटर्स पे करी है. बिफोर वी गो फर्दर, एग्जामिनर विल पुल यू हेयर इन द सेकेंड कैटेगरी, दैट इज हाई आउटपुट हाई इनपुट. दैट इज वेयर दे विल टेस्ट यू, राइट, कि बच्चा सिंसेयर है, ढंग से प्रिपेयर करके आया है, ढंग से एनालाइज करके आया है. सो एग्जामिनर विल ट्राई टू पुट मैक्सिमम क्वेश्चंस फ्रॉम दिस पर्टिकुलर ब्रैकेट. सो यू शुड बी वेरी स्ट्रांग एट दिस पर्टिकुलर टॉपिक, राइट, और दिस पर्टिकुलर सेगमेंट ऑफ द chapters. Mind you, all are important for a high score. So if somebody asks me, sir, 200 plus score कैसे करना है, तो ये 200 plus score के लिए शायद ये सारी चीज़ें fail कर जाएं. 200 plus score के लिए आपको सब कुछ ही करना पड़ेगा, कोई shortcut या short trick नहीं है. Coming to the chapter wise analysis, so I have done what, 1, 2, 3, 4, I'll tell you the chapters which should be done in this particular order. So सबसे पहले obviously बात है कौन सा लेंगे, हाई आउटपुट लो इनपुट. मजेदार चीज, आई एम लविंग इट एज द आई कैन सजेस्ट. ठीक है. सो फिजिक्स में अगर हम बात करें, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट, ग्रेविटेशन, एरर इन मेजरमेंट इंस्ट्रूमेंट्स, हीट एंड थर्मोडायनेमिक्स, सेमी कंडक्टर्स, SHM एंड डॉपलर इफेक्ट आर द टॉपिक्स विच यू शुड एक्चुअली डू, बिकॉज फॉर द लास्ट 10 ईयर्स रेगुलरली अ क्वेश्चन इज कमिंग फ्रॉम दिस. ठीक है. ये कैसे डिफाइन करा गया है कि हर साल लगातार 10 साल 12 साल तक आपको एक एक क्वेश्चन आ ही रहा है विदाउट एनी डाउट. इनफैक्ट दो कई की बार आ रहे हैं, पर एक तो आ ही रहा है. सो दैट इज़ वाई वी से हाई आउटपुट लो इनपुट, क्योंकि इनको करने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा. हीट एंड थर्मोडायनेमिक्स में लोगों को लगता है कई की बार कि सर ज़्यादा होगा, बट बिलीव मी, हीट एंड थर्मो में जो टॉपिक है
उस बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड पूछा जाता है जेईई मेन्स में, तो आपको बहुत ज़्यादा डेप्थ में जाके नहीं करना है. फॉर एग्जाम्पल डॉपलर इफेक्ट में बहुत ज़्यादा डेप्थ में नहीं घुसना है, सिंपल फॉर्मूला बेस्ड एप्लीकेशन क्वेश्चन आता है सो दैट यू कैन डू. नेक्स्ट इज हाई आउटपुट हाई इनपुट, इनपुट भी है और जैसे मैंने बोला कि इसमें सबसे ज़्यादा मेहनत करवाएगा आपसे एग्जामिनर एंड द मोस्ट चंक ऑफ द क्वेश्चंस विल आल्सो कम फ्रॉम हेयर. सो अ लॉट ऑफ यू गाइज आर वरिड सर, ऑब्वियसली रे ऑप्टिक्स, सी वेव ऑप्टिक्स, बिग बिग चैप्टर्स आ गए करंट इलेक्ट्रिसिटी. सो इनफैक्ट जनरली नोटिस हाई आउटपुट हाई इनपुट टॉपिक्स विल कंसिस्ट ऑफ ऑल योर क्लास 12th टॉपिक्स इन ऑल द 3 सब्जेक्ट्स प्लस फ्यू चैप्टर्स ऑफ क्लास 11th विल ऑल्सो बी देयर. सो फॉर एग्जाम्पल काइनामेटिक्स, यू विल गेट क्वेश्चन ऑन काइनामेटिक्स फॉर श्योर, बट ऑब्वियसली इट रिक्वायर्स अ हाई इनपुट, इट विल रिक्वायर अ लॉट ऑफ टाइम. कमिंग टू द नेक्स्ट स्टफ विच इज सेज हाई लो आउटपुट एंड लो इनपुट, बिकॉज यू आर स्टिल वरिंग अबाउट लो इनपुट, यू कैन स्टिल पुट लो इनपुट, you will get low output. For example, communication system, heat transfer, dual nature of matter, nuclear physics, x-rays and work power energy, I will put in low input but also low output. So there again people can say sir low output hona chahiye tha, ye galat hai. Jaise nuclear physics iska question aata hai, bhaiya main analyze kar raha hu last 10 saal ka trend, एक या दो साल का नहीं. अगर आप कहते हैं सर 2017 में तो न्यूक्लियर फिजिक्स का क्वेश्चन आया था सो ये तो हाई आउटपुट में होना चाहिए, हम बात कर रहे हैं जब लगातार 10 साल से लगातार पैटर्न में आ रहा है. ऑल राइट, सो ऑन दैट बेसिस वी आर डूइंग लो आउटपुट हाई इनपुट, रोटेशनल मोशन ऑब्वियसली, लॉज ऑफ मोशन. तो इस जनरली ब्रैकेट में यू विल फाइंड ऑल क्लास 11th टॉपिक्स. जनरली यू विल फाइंड क्लास 11th टॉपिक्स मेंशनड हियर, लो आउटपुट हाई इनपुट, बिकॉज यहाँ इनपुट ज़्यादा चाहिए. क्यों इस तरीके से मैंने कैटेगराइज किया, क्योंकि इनपुट क्लास 11th बोलते ही ऑटोमेटिकली ज़्यादा हो जाता है बिकॉज आप भूल चुके हैं काफ़ी. तो रोटेशनल मोशन, लॉज ऑफ मोशन पढ़ना पड़ता है, टाइम लेता है. सर्कुलर मोशन समझ में ही नहीं आता है, सर्कल की तरह घुमाता है. सेंटर ऑफ मास एंड इनर्शिया जो है वो डिफिकल्ट टॉपिक है. मोमेंटम एंड कोलिजन डिफिकल्ट है और फ्लूइड्स डिफिकल्ट है. तो इन पे ऑन एंड ऑफ ऐसा भी नहीं कहना चाहिए कि लो आउटपुट का मतलब ये नहीं कि क्वेश्चन ही नहीं आएगा. क्वेश्चन आता है, द प्रोबेबिलिटी ऑफ आस्किंग अ क्वेश्चन फ्रॉम दिस इज लेस. तो फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर प्रोबेबिलिटी क्या है कि यार 90% चांस है कि इनमें से एक एक क्वेश्चन आएगा. यहाँ पर चांस क्या हो जाता है, वही चांस आपका 75% चांस है, 75%. यहाँ पर चांस ड्रास्टिकली गिरेगा कि यार वो कहेगा यार ये हो सकता है, यहाँ पर सिर्फ 50-50, और यहाँ पर चांस है कि यहाँ पर सिर्फ 35% चांस है कि इसमें से क्वेश्चन आएंगे. ठीक है, सो इस तरीके से है. बट मेजरली इफ यू वॉन्ट टू फोकस, focus on first two bars. Let's come to the next topic, that is chemistry. Chemistry again, if we go by high output, low input, gaseous state, atomic structure, electrochemistry, chemical kinetics, surface chemistry, chemical bonding and coordination compounds. So generally high output and low input mein kaun se topics rakhe gaye hain, agar aap notice karo, physical chemistry JEE mains level pe bahut jyada tough questions nahi puche jate hain. They ask you simple questions. That is why we say this is low input and high output game. Whereas high output and high input भी ज़्यादा होगा, output भी ज़्यादा आएगा क्योंकि questions बनेंगे. यहाँ पर generally you will see organic chemistry coming into play. For example, GOC isomerism, alkyl halides, aromatic compounds, aldehyde ketones and carboxylic acid. Inorganic chemistry में भी दो particular topics जो कि ज़्यादा input वाले हैं पर high output भी देखे जाते हैं, वो हैं P block और D block. इनसे questions की probability आने की ज़्यादा है. एंड thermodynamics मेहनत ज़रूर लगेगी पर एक क्वेश्चन जरूर आएगा ही आएगा. थर्ड कैटेगरीज लो आउटपुट बट अभी भी लो इनपुट. सो केमिकल इक्विलिब्रियम, मेटलर्जी, हाइड्रोकार्बन, रेडॉक्स, सॉल्यूशन, सॉलिड स्टेट एंड बायोमोलिक्यूल्स एंड पॉलीमर्स. सो इस में से क्वेश्चन के आने की प्रोबेबिलिटी अभी भी बरकरार है. 50% चांसेस आर देयर दैट इट विल कम और नॉट, बट स्टिल लो इनपुट गेम. फॉर एग्जाम्पल केमिकल इक्विलिब्रियम लो इनपुट गेम है. वेयर एज लो आउटपुट पेपर में पता नहीं क्वेश्चन आए या ना आए बट इनपुट बहुत ज़्यादा लग जाएगा. सो हाउ यू विल डू दैट, एस ब्लॉक पी ब्लॉक तो हम हाई आउटपुट में मानते हैं. एस ब्लॉक से जनरली क्वेश्चन ऑन एंड ऑफ आता है, कभी नहीं आता है. पीरियोडिक टेबल, अल्कोहल, ईथर, नाइट्रोजन डेरिवेटिव. सो हमने कार्बोक्सिक एसिड को ऊपर डाला था, नाइट्रोजन के ऊपर जनरली क्वेश्चन कम आते हैं गिवन द ट्रेंड ऑफ लास्ट 10 to 12 years. सॉल्ट एनालिसिस, मोल कॉन्सेप्ट, क्योंकि मोल कॉन्सेप्ट बहुत बेसिक चीज़ है पर हाई इनपुट गेम है, मेहनत काफ़ी करनी पड़ती है तो बेसिक से गुजारा कर सकते हैं. एंड आयनिक इक्विलिब्रियम, आयनिक इक्विलिब्रियम एज जैसे रोटेशनल मोशन आपका फिजिक्स में, वही काम आयनिक इक्विलिब्रियम आपका
केमिस्ट्री में करता है. कमिंग टू मैथमेटिक्स, हाई आउटपुट लो इनपुट, वेक्टर, वेक्टर थ्री डी, मेट्रिसेस, डिटर्मिनेंट, सीक्वेंस सीरीज, स्ट्रेट लाइन, सर्कल्स, डिफरेंशियल इक्वेशन एंड स्टैटिस्टिक्स. सो दीज आर योर चैप्टर्स विच विल गिव यू हाई आउटपुट विद लो इनपुट. वाई लो इनपुट? लो इनपुट कई बार लोग कन्फ्यूज कर देते हैं कि सर वेक्टर थ्री डी में तो इनपुट बहुत मानना पड़ेगा, बट आसान टॉपिक है, ठीक है, और जितना पढ़ोगे उसी से क्वेश्चन सीधा आ जाएगा. दैट इज़ वाई इट्स अ लो इनपुट गेम. सिमिलरली फॉर डिफरेंशियल इक्वेशन, टॉपिक ज़्यादा हैं बट सिर्फ CBSE लेवल का काम करना होता है, आउटपुट अपने आप बन जाता है JEE मेंस में. स्टैट्स, लो इनपुट अगेन, जस्ट गो बाय स्टैंडर्ड फॉर्मूलाज, यू विल रिसीव हाई आउटपुट. हाई आउटपुट हाई इनपुट, दिस इज द कैटेगरी वेयर अगेन द एग्जामिनर विल ट्राई टू पुल यू. क्वाड्रेटिक इक्वेशन, कॉम्प्लेक्स नंबर्स, बायनोमियल थ्योरम, कोनिक सेक्शंस. कोनिक सेक्शन में इनपुट अभी भी ज़्यादा इसलिए है, क्यों, घबराना नहीं है कि सर ये तो बहुत बड़ा टॉपिक है, इसको आपको कहीं और रखना चाहिए था. क्वेश्चंस की जो कैटेगरी है वो सिंपल पूछी जाती है, तो हाई इनपुट सिर्फ इसलिए क्योंकि कोनिक सेक्शन में पैराबोला भी करना है, एलिप्स भी करना है और हाइपरबोला भी करना है, इसलिए हाई इनपुट है. अदरवाइज इंडिविजुअल चैप्टर्स की बात करता हूँ तो वो लो इनपुट गेम बन जाएगा, क्योंकि ज़्यादा डिटेल में नहीं पढ़ना है इसको हमें. फंक्शन इन एल सी डी कम्प्लीटली हाई इनपुट गेम. एल सी डी इज लिमिट क्वान्टिटी एंड डिफरेंशियबिलिटी. एओडी एज ए नेम सेज एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव. मैक्सिमा मिनिमा सबसे ज़्यादा पूछा जाता है, तो एओडी में भी पढ़ना है तो सबसे पहले मैक्सिमा मिनिमा डेफिनेट एन एरिया पूछा जाएगा. प्रॉबिलिटी में अगर पढ़ना चाहते हो तो बायनॉमियल डिस्ट्रीब्यूशन, बायनॉमियल ट्रायल्स वाले जो क्वेश्चन है वो सबसे पहले पढ़ सकते हो. कमिंग टू लो आउटपुट लो इनपुट गेम, मैथमेटिकल रीजनिंग, सेट एंड रिलेशन एंड हाइट एंड डिस्टेंस. ऑब्वियसली जिन लोगों बच्चों को सबसे ज़्यादा इन तीन पता नहीं क्यों टेंशन रहती है, जबकि ऊपर के दोनों जो टॉपिक्स हैं वो खाली पड़े हुए हैं तुम लोगों के, पर लोगों को इसके लिए ज़्यादा टेंशन है. ये लो आउटपुट हैं और लो इनपुट. लो आउटपुट क्यों हो सकता है, लोग कई कई लोग हमें कैटेगरी इस पर हमारे साथ एग्री ना करें, बोले सर हाई जो हाइट एंड डिस्टेंस है वो तो हाई आउटपुट है. अरे भैया फिर से बात कर रहे हैं कि लास्ट 10 साल में क्या कितने क्वेश्चन बने, तो एक साल आया अगले साल नहीं आया, एक साल आया अगले साल नहीं आया, तो हम उसको हाई आउटपुट नहीं मानते, उसको लो इनपुट आउटपुट मान लेते हैं हम लोग, ठीक है. बट येस दिस थ्री आर इंपॉर्टेंट बिकॉज दे आर ऑल्सो लो इनपुट गेम्स. लो आउटपुट हाई इनपुट ट्रिग्नोमेट्री, ट्रिग्नोमेट्री में आपको बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन में बहुत मेहनत करनी पड़ेगी और इंडेफिनिट इंटीग्रेशन में बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, और ऑन एंड ऑफ क्वेश्चन जरूर आएगा, बट आउटपुट जरूरी नहीं है हर बार हम कहें कि मार्क्स से डिफाइन करी जाएगी. आउटपुट का मतलब ये भी है कि प्रोबेबिलिटी दैट यू विल गेट इट करेक्ट. सो परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन मान लीजिए हर साल एक क्वेश्चन जरूर आता है, बट दी प्रोबेबिलिटी दैट यू विल गेट इट करेक्ट गिवन दैट यू हैव वर्कड हार्ड ऑन इट इज स्टिल 50-50. परम्यूटेशन सही होगा गलत होगा यार उसकी 50% प्रोबेबिलिटी ही होती है, चाहे आप कितना भी अच्छा प्रिपेयर क्यों ना कर. दैट इज़ वाई वी से कि परम्यूटेशन और इनडेफिनिट इंटीग्रेशन भी क्या है कि फिर से वही ऐसा टॉपिक है कि आप मेहनत पूरी करके जाओगे, पर क्वेश्चन लास्ट डे पे सॉल्व हो या ना हो दैट इज़ अगेन हाईली 50-50 चांस. तो दैट इज़ वाई वी ऑल्सो से दिस इज लो आउटपुट टॉपिक्स, राइट. सो आई होप दैट यू गाइज हैव नाउ अंडरस्टूड वट आई मेंट बाय अप्लाइंग द स्ट्रैटेजीज ऑफ यू नो डिफाइनिंग हाई आउटपुट एंड लो इनपुट. And due to this, you will be able to realize that yes, with a perfect plan, with limited input, you can get a better output, right? And this video, as usual, is in line with the Methonbo vision of democratizing education, where we try to provide quality education, which should be the right of each and every student, right? Best of luck, guys, for your JEE mains this year, who are going to attempt JEE main this year. And I hope by the help of this video, you come out with flying colors. God bless you all.